खबर उत्तर प्रदेश कानपुर से। उत्तर प्रदेश राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के निर्देश के क्रम में कानपुर के बाढ़ से प्रभावित होने वाले संभावित इलाके ग्राम कठरी शंकरपुर साय में मॉक ड्रिल का आयोजन किया गया। बताते चले कि इस दौरान एसीएम 5 पुलिस, स्वास्थ्य विभाग, पशुपालन, विद्युत, अग्निशमन एवं आपात सेवा, परिवहन सहित अन्य विभागों ने हिस्सा लिया। अभ्यास के दौरान बाढ़ में डूबने की स्थिति में बचाव कार्य का प्रदर्शन किया गया। साथ ही पानी से घिरे गांव से लोगों को सुरक्षित निकालने का अभ्यास किया गया। वहीं एसीएम 5 ने ग्रामीणों को बाढ़ से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी दी। वहीं मीडिया से बात करते हुए एसीएम ने बताया कि बाढ़ से निपटने की हर संभव तैयारी कर ली गई है। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ हब भारत।